साला बुरा हालत है यहाँ का तो। भयंकर हाल है गाइस, कच्चे में पानी ना चला जाए हमारे, उम्मीद पूरा है। बहुत बुरा हाल है। जो गलियाँ ऊंची हैं गाइस वो बच गई हैं गाइस, वरना तो पता ही नहीं चल रहा है गाइस कि क्या सिस्टम है यहाँ का गाइस। गाइस सामने से कार आ रही है, ओ बल्ले घुस गया पैंट में पानी पैंट में पानी घुस गया।